अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब खैरियत के साथ होंगे। और आज जो है कल सुबह ईद है तो बहुत ज़्यादा प्रेशर है काम का, क्योंकि यूजुअली यूँ ही होता है जब भी ईद वगैरह आती है, कोई स्पेशल ओकेजन होता है तो बंदे को काफ़ी प्रेशर होता है। और ये आज हमने हलवा पूरी का नाश्ता मैंने मंगवाया था, क्योंकि ना बस मैंने सोचा थोड़ा सा हैवी नाश्ता हो जाए तो फिर मैं कोई जो भी काम है वो निपटाऊँ। तो अहमद भी ट्राई कर रहा था इसको, बट उसको ना इतना पसंद आई थिंक नहीं आ रहा था। तो मैंने उसको साथ में ना सैंडविच बना दिया था अंडा डाल के, ताकि वो खा लें, क्योंकि उसने एक दो दफ़ा ट्राई किया था बट उसको मुझे लगा पसंद नहीं आया। बस ये मेरा भी चाय का कप है। तो काम स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताती हूँ कि देखिए बाहर का मौसम कितना अच्छा हो रहा है। और बाहर आज ना मौसम बहुत ज़बरदस्त है। तो कल रात को मैंने काफ़ी सारे काम कर लिए थे, काफ़ी सारे तो नहीं, 2-3 काम निपटा दिए थे, जो कि मेरे लिए काफ़ी इजी हो गया। अब ये मैंने रात को फ्रिज क्लीनेस कर ली, और क्योंकि ये बहुत ज़रूरी था ईद से पहले, तो इसको मैंने सोचा कि पहले मैं आपके साथ भी शेयर करती हूँ। तो ये देखें सारा क्लीन हो गया। बस ये जो है अभी मैंने इसको दोबारा सारा कुछ वॉश वगैरह करके अच्छे से इसको ड्राई करके डाल दिया। और जी रात को ही हमारे कल रात को ही बकरे भी आ गए थे। और ये जो है ना ब्लैक वाला, ये बहुत ही बेचारा सुस्ता है और बैठा रहता है हमेशा अहमद इसको उठाता रहता है, लेकिन ये हमेशा बस बैठ जाता है, थोड़ा सा घूम फिर के ना तो बैठ जाता है। बहुत ही ढीला किस्म का है। और अहमद काफ़ी खुश था। बच्चे आपको पता है बड़ी ईद में बहुत ही खुश होते हैं जब इस तरह मतलब कुर्बानी वगैरह होती है, तो बच्चों की खुशी होती है, बकरे वगैरह लेके इधर उधर फिर लें। तो मैंने सोचा ये मैं आपके साथ शेयर करूं। तो ये अभी जो है जब दिन को हम लोग नाश्ता रखे तो अहमद लोग इसको बाहर ले गए थे। तो उसके बाद जो है हस्बैंड फ्रूट लेने गए थे। तो ईद है, बड़ी ईद है, आई नो कि मतलब फ्रूट वगैरह की इतनी ज़रूरत नहीं होती, लेकिन यही होता है कि थोड़ा चेंज हो जाता है। फ्रूट्स मैं घर पे रखती हूँ, मुझे पर्सनली फ्रूट्स बहुत पसंद है। तो बस वो ले आए थे ये। तो इसके बाद ही फिर मैंने सोचा कि काम करूँ, क्योंकि उससे पहले हाशिर को मैंने ही रखा हुआ था। और ये देखें ये आड़ू वगैरह हैं, पीच हैं, और बाकी ये खुबानी वगैरह है, नाशपाती थी और एप्पल वगैरह लेकर आए थे। तो इसको भी मैं जो है इसकी जगह पर नहीं पहुंचा रही, क्योंकि काम बहुत ज़्यादा है। तो अभी जो है पहले मैं जाऊंगी सीधा किचन और बनाऊंगी निहारी, वो शाम में भी चल जाएगी। और फिर उसके बाद जो है कल मतलब बाकी जो कल की प्रिपरेशन करनी है वो भी करनी है। तो ये बनाना वगैरह है, ये जो है अभी मैंने इसे यहीं पर टेबल पे छोड़ दिया था। और इसके बाद जो है मैं गई थी सीधा किचन, क्योंकि अभी मैंने सोचा कि पहले अगर मैं इनको फ्रिज वगैरह में रखने लग जाऊँ तो काफ़ी टाइम इसमें भी लग जाएगा सेट वगैरह करने में ना। तो बस ये मैंने मीट मंगवाया था। तो एक दो दफ़ा पहले इस तरह हुआ ना कि जब मैंने मीट मंगवाया तो वो ना ये हस्बैंड मेरे कहते थे कि मैंने उनको कहा भी था कि छोटे पीसेस ना करें, बड़े करें, हमने निहारी बनानी है, लेकिन वो छोटे फिर भी हो जाते थे। तो बस फिर मैंने इनको इस दफ़ा कहा कि आपने इस तरह करें, उनसे कहें कि आप काटें ही ना, बस जो तब आपको इसी तरह दे दें तो मैं ख़ुद उनके पीसेस बनाऊंगी। तो इसीलिए इस दफ़ा ना मैंने इसको इसी तरह बिल्कुल साबुत ले गई थी। ये जो है ये थोड़ा सा मैंने रख लिया था कि बाद में फिर किसी कोई मतलब सब्ज़ी वगैरह बनानी हो तो उसमें काम आ जाएगा। अच्छा, हर बंदे की ना अपना ही रेसिपी होती है तिहारी बनाने की। तो बस मेरी थोड़ी सी डिफरेंट है, इसलिए सोचा मैंने आपके साथ जो है शेयर कर लूँ। सबकी मर्ज़ी की बनती होगी। तो बस मैं ऐसा करती हूँ कि पहले जो हूँ मैं गोश्त को थोड़ा सा जो है ना मीट को बॉईल कर लेती हूँ, ताकि उसकी स्मेल ख़त्म हो जाए। और ये 1 मीडियम साइज़ प्याज था, लहसुन अदरक का जस्ट पेस्ट था। तो इसका पानी बस अभी ड्राई होने वाला है। तो अभी जो है इसमें मैं जो अनियन जो पेस्ट मैंने बनाया है वो इसमें डालूँगी। इस तरह आपका जो है ना मीट भी बहुत अच्छे से पक जाता है ना। निहारी में वैसे भी बहुत, जैसे वो कहते हैं ना रेशा रेशा सा मीट हो, तभी उसका मज़ा आता है निहारी का। तो बस अब ये जो है इसमें मैंने पेस्ट डाल दिया, ये अच्छे से इसमें पानी ड्राई हो जाएगा। और ये मैंने ऑयल डाल दिया। टाइम बहुत कम था ना, तो बिल्कुल भी समझ नहीं आई थी, इसी तरह बस मैंने डायरेक्ट जो है वो डाल दिया बाल्टी से ही सो इग्नोर करें प्लीज़ और ये निहारी का रेडीमेड नेशनल वालों का जो था मसाला है। अच्छा, जो लोग जिन्होंने कभी यूज़ ना किया हो, क्योंकि बहुत से लोग नहीं भी यूज़ करते, क्योंकि उनको पसंद नहीं होते, ख़ुद ही बनाते हैं मसाले। तो इसको ना बहुत थोड़ा थोड़ा करके डालिया करें, ये बहुत ज़्यादा तेज़ होता है। और कभी इसमें ना आप नमक बिल्कुल भी, जब भी आप अगर आपने डालना हो नेशनल का या शान का, तो इसमें नमक ऐड होता है, तो आप नमक पहले से बिल्कुल भी ना ऐड कीजिएगा, वरना बहुत ही नमक हो जाएगा।
तो ये जो है मैं इस तरह थोड़ा करके ऐड कर रही थी। मैंने ढक्कन दे दिया था ताकि इसका पानी जो है वो अच्छे से ड्राई हो जाए और बिल्कुल ना जिससे वो खुश्क किस्म का होता है ना, इस तरह बन जाए। तो फिर ही इसके बाद में इसमें थोड़ा पानी डाल के उसको बॉईल करके फिर बस ये थोड़ा सा जो 2 से 2-3 टेबल स्पून जो है वो मैं इसमें आटा डाल दूँगी। तो ये मैंने इसको अच्छे से पानी इसका ड्राई हो गया था तो मैंने इसको ना पानी डाल दिया था ताकि ये इसको बॉयल आ जाए अच्छे से। और फिर जितना मैंने इसकी क्वांटिटी रखनी है उस क्वांटिटी को रख के तो फिर बस जी इसमें मैं अभी 2 से 3 टेबल स्पून जो है वो आटा इसमें ऐड कर दूँगी। और सब कुछ ना बहुत जल्दी जल्दी करना है जी, क्योंकि टाइम बहुत कम है। तो और वैसे भी ना जब छोटे बच्चे होते हैं आपके साथ घर में, तो और फिर आप सिंगल भी होते हैं, मतलब साथ में आपकी कोई फैमिली में और कोई मेंबर नहीं होता, बस जस्ट हस्बैंड वाइफ होते हैं, तो उनके लिए काफ़ी मुश्किल होता है। देखिए कितनी प्यारी बन गई और ये चीज़ की फ़ाइनल लुक है। बस मैंने इसकी इतनी क्वांटिटी रखनी थी और बस ये इसकी मैं फ़ाइनल सर्विंग है, बाउल में निकालूंगी और बस अभी इनको दूंगी ताकि हस्बैंड और बच्चा जो है अहमद है वो खा लें। और फिर मैं बाकी जो है फटाफट दूसरे काम करूंगी। आज हाशिर भी बहुत तंग कर रहा था और सबसे जो वो बुरी आज के दिन की बुरी बात हुई थी कि हमारी लाइट ख़राब हो चुकी थी और इतनी कॉल्स हमने की और कोई भी नहीं आया। बार बार कॉल्स करे थे हम लोग तो वापटो वालों को ना, लेकिन कोई भी पता नहीं क्यों नहीं आया। फिर बड़ी मुश्किल से बहुत, यानी रात के 1 बजे से गई हुई थी और यूपीएस की बैटरी भी ऑलमोस्ट एंड हो गई थी। और ये देखिए फिर मैंने फ्रिज में जो है फ्रूट ऑर्गेनाइज़ कर लिए थे और देखें फ्रिज में लाइट नहीं है, लाइट गई हुई थी और इतना मुझे ज़्यादा जो है टेंशन हो रही थी। क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा थी और मैं सोची थी कि सब कुछ ख़राब हो जाएगा, क्योंकि ना मैंने जो है रात को ही जब मैंने फ्रिज की क्लीनेस की थी तो साथ मैंने पुदीना, लहसुन, अदरक का पेस्ट और पुदीना और धनिया और मिर्चों का पेस्ट, ये देखें इसमें मैंने पुदीना डाला था, धनिया डाला था और थोड़ी सी मिर्ची डाली थी। मैंने पेस्ट बना के रख लिया था। ये क्योंकि ईद है ना तो फिर चटनी वगैरह इस तरह रेडीमेड पेस्ट हो तो बहुत आपके लिए ईजी रहता है। और ये देखें फ्रूट ऑर्गेनाइज़ हो चुके थे, बस इस तरह मैंने डाल दिए थे। और ये जो है लहसुन अदरक का पेस्ट था जो कि मैंने बनाया था, क्योंकि खानों में बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। अच्छा, एक मज़े की जो बात है कि पता नहीं कोई आपके किसी और ने कोई और ऐसा करता होगा ही नहीं, लेकिन मैं आपको अपनी पर्सनल ट्रिक बता रही हूँ। जब भी इस तरह बड़ी ईद होती है तो मैं काफ़ी सारे टमाटर होते हैं और उनकी ना पेस्ट बना लेती हूँ, इस तरह टमाटर प्यूरी टाइप ना। ये आपके लिए इतना ईजी होता है जब भी आप खाना बनाते हैं तो मतलब बहुत ईजी होता है आपके लिए। और ये बस बेचारा गरमा ही बाहर रह गया था, इसको गरमा ही बोलते हैं ना, मुझे बताइए कमेंट करके। तो अभी जो है मैं आपको दिखाती हूँ कि कल के सुबह के नाश्ते, यानी ईद की सुबह के नाश्ते के लिए मैंने क्या मंगवाया। सवैयाँ तो बनती ही हैं, बस ब्रेकफास्ट के लिए मैंने ये फैंटा ये इन्होंने अपने लिए लेकर आए थे। अहमद को बहुत पसंद है और इसके पापा को पसंद है। और प्लीज़ शोर को इग्नोर कीजिए, जब भी मैं वॉइस ओवर करती हूँ ना इस तरह गाड़ियाँ आना शुरू हो जाती हैं। और ये बस मैंने केक, थोड़ी सी बिस्किट और मिठाई का डब्बा था, ये मंगवाया था सुबह के नाश्ते के लिए। तो और साथ में ना थोड़े से गुलाब जामुन मंगवाए थे। तो बस जी यही आज का व्लॉग यहीं तक है। आई होप कि आपको पसंद आया होगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट चांद रात के व्लॉग में जल्दी मिलते हैं। तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखें और प्लीज़ कमेंट करना ना भूलिए, सब्सक्राइब करना ना भूलिए। अल्लाह हाफ़िज़।